हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। ये मैंने लिए हैं काली चने। इनमें मैंने हल्का सा पानी छिड़क दिया है। अब मैं इनमें डालूंगी थोड़ा सा ऑयल और अब मैं इसमें डालूंगी हल्का सा नमक। इनको हम मिक्स कर लेंगे। और एक मैंने लिया है ये ब्राउन बैग, इसमें हम ये सारे चने डाल देंगे। अब हम इन्हें माइक्रोवेव में रोस्ट करेंगे। फ्रेंड्स, देखते हैं ये हमारा आइडिया सक्सेस होता है या नहीं। मैंने नेट पे काफ़ी वीडियो सर्च की हैं, लेकिन मुझे कहीं भी माइक्रोवेव में चने जो है रोस्ट करने का वीडियो नहीं मिला है। तो अब मैं इसे खुद ही ट्राई कर रही हूँ, देखती हूँ ये सक्सेस होता है या नहीं। अब हम ये माइक्रोवेव स्टार्ट करेंगे और माइक्रोवेव मोड फुल वॉट पे सिलेक्ट करेंगे, टाइमर लगाएंगे और हम स्टार्ट करके टाइम बढ़ा देंगे। ये हमने 5 मिनट का लगाया है। अब हम इसमें इसको बैक पर रखेंगे। हमने इसे 3 बार फोल्ड किया है। अब हम माइक्रोवेव स्टार्ट करेंगे। अब हम सिर्फ 2 मिनट के लिए इसको बैक को इसमें रहने देते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। फ्रेंड्स, मुझे बहुत ही डर लग रहा है, पता नहीं चने इसमें रोस्ट होंगे भी या नहीं। फिर भी ट्राई करके देखते हैं। मैंने टाइमर 5 मिनट का लगाया, पर मुझे बहुत डर लग रहा है, इसलिए मैं 2 मिनट ही इनको पहले माइक्रोवेव करके खोल कर देखूंगी। दो मिनट हो चुके हैं। इसमें से चटर पटर की आवाज़ आ रही है। मैं एक बार इसको बंद करके माइक्रोवेव को खोल के चेक करती हूँ। अभी पूरे 2 मिनट नहीं हुए हैं। हमारा आइडिया सफल हो रहा है। देखिए, कुछ चने इसमें खिल चुके हैं, यानी कि हमारे चने इसमें रोस्ट हो जाएंगे। अब हम इसे फिर से फोल्ड करके रख देते हैं। इसको वही 3 फोल्ड करेंगे। और इसको रख के वापस बंद करके, टाइमर तो वही 5 मिनट का लगा हुआ है, बस हमें स्टार्ट का बटन क्लिक करना है। फ्रेंड्स, ये आइडिया जो है मैंने उससे लिया है, जो जैसे हम मक्का जो है, पॉपकॉर्न जो हम इसमें इस तरह से भूनते हैं। तो मैंने सोचा जब वो इसमें मक्का बना सकते हैं हम, तो चने क्यों नहीं इसमें हम रोस्ट कर सकते। लेकिन काफ़ी डरते डरते ये मैं ट्राई कर रही हूँ। और आई थिंक मेरा ये आइडिया कामयाब हो जाएगा और इससे काफ़ी लोगों को हेल्प मिलेगी चने माइक्रोवेव में रोस्ट करने में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आई होप कि मेरे सारे चने इसमें अच्छी तरह से रोस्ट होकर निकलें।
फ्रेंड्स 3 मिनट हो गए हैं। अब हम एक बार और चेक करेंगे, कहीं ऐसा ना हो हमारे चने जल जाए, क्योंकि अभी ये हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। चने काफ़ी रोस्ट हो रहे हैं, लेकिन अभी सारे चने पूरी तरह से रोस्ट नहीं हुए हैं।